हमें हिचकी क्यों आती है? वैसे बोलते हैं भाई हमें जो याद करता है वैसे हिचकी आती है, लेकिन साइंस की लैंग्वेज में ये है, डायफ्राम जो हमारा होता है उसके लंग्स के नीचे ना एक मसल होती है। अब ये दोनों इंटरेक्ट करते हैं, इंटरेक्ट करने से क्या होता है, तेज़ी से हवा अंदर जाती है और हमारी जो वोकल कॉर्ड होता है वो एकदम से बंद होता है। अब बंद होने की वजह से फिर निकलती है हमारी हिचकी। और बेसिकली ज़्यादा खाना खाने से, ओवरलोड होने से, ठंडा पानी पीने से और ऑयली यानी कि स्पाइसी चीज़ें खाने से भी हो जाती है हिचकी। ठीक है, तो ये साइंस की लैंग्वेज में थे। और वैसे बोलते हैं भाई कि भाई कोई याद करता है, क्या इसके पीछे रीज़न है, कमेंट सेक्शन में बताना अगर इंटरेस्टेड हो तो। एंड ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए लाइक कमेंट शेयर।